अरे वाह, आज तो इसे लूंगी। अरे रुको रुको छोटी, पहले मैं एक पापड़ी को लूंगी और फिर तुम सारी पापड़ी को लोगी और फिर चॉकलेट को यहाँ रख देती हूँ। अरे नहीं रुको छोटी, पहले मैं इसमें से एक चॉकलेट को लूंगी और फिर मैं तुम्हें सारी चॉकलेट को दे देती हूँ। और फिर ये देखो आइसक्रीम। अरे रुको, इसको भी सबसे पहले मैं थोड़ी सी लूंगी और फिर तुम्हें ढेर सारे आइसक्रीम को दे देती हूँ। और अब ये देखो चॉकलेट वाला सोर्स। अरे रुको, पहले मैं थोड़ी सी सोर्स लूंगी और फिर तुम सारे सोर्स को लेना। तो ये लो तुम सारा सोर्स और मजे करो। अरे रुको बहन, मैं तुम्हारे लिए बड़ा सा बॉक्स लाई हूँ, तो ये लो अपना बॉक्स। अरे रुको, अभी मत खोलना, मैं पहले कैंडी को अपने प्लेट के ऊपर डाल लेती हूँ। चलो अब ठीक है, अब अपने गिफ्ट को खोलो। चलो तो अब बॉक्स को खोलती हूँ और देखती हूँ इसमें क्या है। अरे बाप रे बाप, इसमें तो कोबरा सांप है।